Welcome friends, in this video we shall be talking about permanent income theory, also known as Friedman approach. Well guys, in order to understand this theory well, it is imperative for you guys to first have a look at the earlier video which was about life cycle hypothesis. So agar aap wo nahi karte to uske kuch elements yahan par use honge to aapko isko karne mein dikkat aa jayegi. Let us start this theory first. Well, this theory also assumes individual consumer utility maximization, which gives us the relation between an individual's consumption and present value. आपको याद होगा हमने पहले के मॉडल्स में भी यही पढ़ा, that your consumption depends upon your present value of income. Well, Friedman differs from Endo Modigliani, that is the life cycle theory. Friedman differs from Endo Modigliani with the treatment of PV term. Multiplying by a rate of return R gives Friedman's permanent income. तो Friedman का जो permanent income का जो तरीका है वो प्रेजेंट वैल्यू को ना रिप्रेजेंट करके वो रिप्रेजेंट करते हैं परमानेंट इनकम के टर्म्स में, और उनकी परमानेंट इनकम निकलती है प्रेजेंट वैल्यू को मल्टीप्लाई करना आर से. दिस इज द परमानेंट इनकम फ्रॉम द कंज्यूमर्स प्रेजेंट वैल्यू विच इंक्लूड्स हिज ह्यूमन कैपिटल, द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ हिज फ्यूचर लेबर इनकम स्ट्रीम विच इज इंक्लूडेड अलॉन्ग विद ए नॉट इन पीवी. तो जो हमने पीछे ए नॉट वगैरह एसेट्स की वैल्यू किए था वो सब इसके अंदर इंक्लूडेड माना जाएगा परमानेंट इनकम में. Well, consumer wants to smooth his actual income stream in more or less flat consumption pattern. तो obviously जितना भी उसका जीवन बचा हुआ है consumer का, वो चाहेगा कि उसका consumption smooth रहे, एक average consumption उसको मिलता रहे lifetime. This gives us a level of permanent consumption, और इसको फिर उसने बोला कि you know he wants to have a permanent consumption, an average consumption which he wants to enjoy for the rest of his life. So that permanent consumption is given as CIP is equal to KIY raised to the power IP. Now यहाँ पे I क्या है, I एक income class है, एक representative income class. इसका मतलब अभी हम बताएंगे. फिलहाल CP consumption depends upon your permanent income का K coefficient. So suppose permanent income happens to be 10,000, your K is suppose 0.8, so your permanent consumption out of your permanent income is going to be 8,000. Here K I depends on the returns on saving, individual taste and the variability of expected income. तो ये जो K की value हमने assume करी है 0.8, it could have been 0.6, it could have been 0.9. ये value किस पर depend करेगी कि आपको आपके saving पे कितना interest मिलता है, आपके taste and preference क्या है, specially present और future को लेके. Like आप आज के period को future के period को perfect substitute मानते हैं या things like that. And आपके expected income का क्या है, आपको क्या लगता है future में आपकी income बढ़ने वाली है तो आप अभी ज़्यादा consume कर सकते हैं. अगर आपको लगता है future में जो है saving कम होने वाली है, income कम होने वाली है, तो आपको अभी ज़्यादा save करना पड़ेगा. सो अगर हम इसको एक नॉर्मल इनकम ग्रुप ना लेके, एक पर्टिकुलर इनकम ग्रुप ना लेके एज एन एग्रीगेट लेना चाहें तो वी कैन राइट दिस है सी बार पी आई इज इक्वल टू के बार वाई बार पी आई फॉर ऑल इनकम क्लासेस आई. We observe that total income in a given period is made up of permanent income which the individual has imputed to himself plus a random transitory income component YIT which can be positive, negative or zero. अब ध्यान से समझना, मैं एक स्टोरी के फॉर्म में बिल्ड करूँगा ये मॉडल. सपोज आपको लगता है एज एन इंडिविजुअल दैट आपकी परमानेंट इनकम 10,000 रुपीज़ है, किसी साल आप 13,000 कमा लेते हो और किसी साल आप 9,000 कमा लेते हो. सपोज अभी कोरोना का जो हुआ प्रॉब्लम, तो डोंट यू थिंक वो लोग जो मेडिकल वगैरह में काम कर रहे थे उन्हें तो एक्सेप्शनल गेन हो गए हैं, और इन जनरल जनता को नुकसान हुआ है, लोगों के काम धंधों पे नेगेटिव इफेक्ट आया. तो मेरा बच्चा यहाँ पर इंडिविजुअल ये मान के चल रहा है कि उसकी परमानेंट इनकम 10,000 है, कोई ट्रांजिटरी एलिमेंट, कोई टेम्प्रेरी ऐसी चीज़ आ गई जिससे उसकी इनकम बढ़ गई तो वो 13,000 कमा रहा है, लेकिन ही नोज़ कि परमानेंट लॉन्ग रन में वो 10 ही कमाएगा, या कोई शॉर्ट रन में उसको ऐसा कुछ नुकसान हुआ, ट्रांजिटरी कुछ लॉस हुआ जिसमें उसकी इनकम 9,000 हो गई, बट ही नोज ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम ही विल कम बैक एट द एवरेज ऑफ 10,000. तो इसीलिए हम कह रहे हैं जो ट्रांजिटरी एलिमेंट है ना, जो कि रैंडम है, कहीं से भी आ सकता है, तो वो पॉजिटिव भी हो सकता है अगर वो 10 से 13 कमा रहा हो, वो नेगेटिव भी हो सकता है अगर वो 10 से 9 कमाने लगे, और वो जीरो भी हो सकता है अगर वो 10 ही कमा रहा हो. तो हमने उसकी इनकम को अब दो हिस्सों में बांट दिया, परमानेंट एंड ट्रांजिटरी. ट्रांजिटरी मतलब टेम्प्रेरी, और सिमिलरली कंजम्पशन को भी दो हिस्सों में बांट दिया, परमानेंट एंड ट्रांजिटरी. सो वी विल नाउ सी सम अजम्पशन वाई विच विल एक्सप्लेन एमपीसी इज लेस देन एपीसी क्रॉस सेक्शनल रिजल्ट. मेरे बच्चों आपको याद होगा जो कंजम्पशन पजल था, केन्स का प्रॉब्लम, जो कहता था शॉर्ट रन में एपीसी गिरता है लॉन्ग रन में कॉन्स्टेंट रहता है, उसका सॉल्यूशन हमने आपको दिया था पिछली थ्योरी में जिस पर हमने लाइफ साइकिल हाइपोथेसिस की बात की थी. आपको इसका सॉल्यूशन परमानेंट इनकम थ्योरी यानी इस वाली थ्योरी से भी मिल जाएगा. आइए तीन अजम्पशंस देखते हैं. पहले
Friedman assumes there is no correlation between transitory and permanent income. In other words, y it is just a random fluctuation around yp, so that the covariance of yip and yit is zero. इसका मतलब है ऐसा नहीं है कि अगर किसी की इनकम ज़्यादा है तो उसका जो ट्रांजिटरी वेरिएबल है वो भी ज़्यादा होगा. ऐसा कुछ नहीं है. उसकी परमानेंट इनकम और उसके ट्रांजिटरी इनकम का कोई रिलेशन नहीं है. दिस अजम्पशन हैज़ द फॉलोइंग इम्प्लीकेशन फॉर क्रॉस सेक्शनल बजट स्टडी रिजल्ट. सपोज वी टेक अ सैम्पल ऑफ फैमिलीज एंड देन सॉर्ट देम आउट बाई ऑब्जर्व्ड इनकम क्लासेस. तो कुछ कुछ ले ली हमने एवरेज इनकम वाली, कुछ ले ली मोर देन एवरेज इनकम वाली पब्लिक और कुछ ले ली लेस देन एवरेज इनकम वाली पॉपुलेशन. सिंस वाई पी एंड वाई टी आर नॉट रिलेटेड द इनकम क्लास दैट सेंटर्स ऑन द पॉपुलेशन एवरेज, तो उनका ट्रांजिटरी जीरो होगा और वो परमानेंट इनकम के बराबर ही कमा रहे होंगे अपनी एक्चुअल इनकम. एज वी गो अप फ्रॉम एवरेज वी फाइंड दीज पीपल हैड अनयूजुअली हाई इनकम्स दैट पर्टिकुलर ईयर बिकॉज उनका ट्रांजिटरी वेरिएबल वॉज पॉजिटिव और देर एक्चुअल इनकम वॉज ग्रेटर देन देर परमानेंट इनकम. सिमिलरली फॉर बिलो द एवरेज इनकम लेवल फॉर एनी गिवन इनकम क्लास दे मे हैव हैड अ बैड ईयर, तो वहाँ पर जो उनका ट्रांजिटरी वेरिएबल होगा वो नेगेटिव रहा होगा और जो एक्चुअल इनकम है वो उनकी परमानेंट इनकम से कम हुई होगी. ये हो गया आपका 9,000 10,000 से कम, ये हो गया आपका 13,000 10,000 से ज़्यादा, ये हो गया आपका 10,000 10,000 के बराबर. सेकेंड, फ्राइडमैन अज्यूम्स दैट देर इज नो रिलेशनशिप बिटवीन परमानेंट एंड ट्रांजिटरी कंजम्पशन. तो जैसे इनकम में बोला था ऐसे कंजम्पशन में बोल रहे हैं. सो दैट सी टी इज जस्ट अ रैंडम वेरिएबल अराउंड सी पी दैट इज ट्रांजिटरी कंजम्पशन परमानेंट कंजम्पशन, दस द को वेरियंस ऑफ दिस बोथ इज जीरो. यानी अगेन जैसे परमानेंट इनकम का आपके ट्रांजिटरी इनकम से कोई रिलेशन नहीं है, ऐसे ही परमानेंट कंजम्पशन का आपके ट्रांजिटरी कंजम्पशन से सीधे सीधे कोई लेना देना नहीं है. यहाँ बार बार इसी बात पे जोर दिया जा रहा है कि जो भी ट्रांजिटरी या टेम्परेरी इनकम या कंजम्पशन आ रहे हैं ये रैंडम है, कहीं से भी आ सकते हैं, किसी भी वजह से आ सकते हैं. ठीक है. थर्ड, फ्राइडमैन फर्दर अज्यूम्स दैट देयर इज नो रिलेशनशिप बिटवीन ट्रांजिटरी कंजम्पशन एंड ट्रांजिटरी इनकम. तो कहते हैं इन अदर वर्ड्स अ सडन इंक्रीज इन इनकम ड्यू टू ट्रांजिटरी फ्लक्चुएशन विल नॉट कंट्रीब्यूट इमीडिएटली टू एन इंडिविजुअल्स कंजम्पशन. मैं आपको इसकी बात बताता हूँ. एक बात बताओ, ध्यान से समझना. आपने कहा था कि आपकी परमानेंट इनकम 10,000 है, एक साल में आपने 13 कमा लिए होंगे, एक साल में आपने 9, एक के करके विजुलाइज करते हैं. अगर आपने 9 कमा लिए होंगे, 1,000 कम है ना, लेकिन आई एम श्योर आपकी एवरेज कंजम्पशन या आपकी परमानेंट कंजम्पशन ड्रास्टिकली डाउन नहीं गई होगी, 10% डाउन नहीं गई होगी. क्योंकि इनकम आपकी 10% गई है 10 से 9. बच्चा कहता है क्यों? क्योंकि आप डिससेव कर लोगे, आपको पता है आगे तो कमाई लोगे ना, तो आपकी कंजम्पशन स्मूथ रखना चाहते हो, अभी पीछे पढ़कर आ रहे हो ना. तो मैं ये नहीं कह रहा फ़र्क बिल्कुल नहीं आएगा, बट उतना ज़्यादा फ़र्क नहीं आएगा. सिमिलरली 10 से 13 हो गए, तो आई कांट बिलीव कि जो आपने 3,000 एक्स्ट्रा कमा लिए हैं वो आप सारे खर्च दोगे, अभी आप उसमें से कुछ सेव कर लोगे. यानी आपकी कंजम्पशन में भी उतना इफेक्ट नहीं दिखेगा जितना आपकी इनकम में एकदम बड़ा है. So the last two assumptions that transitory consumption is not correlated with either permanent consumption or transitory income mean that when we sample the population and classify the sample by income level for each income class, जो average है जो transitory का वो zero रहेगा and average permanent consumption हमेशा ये रहेगी, क्योंकि वो उसको even out कर देंगे. जो थोड़ा इनकम गेन हुआ आपका, आपने उसको average लगा दिया कि आगे सालों में use कर लूँगा. और अगर आपकी इनकम कम हुई इस साल तो आपने पीछे का यूज़ कर लिया ताकि वो आपकी जो कंजम्पशन है वो एवरेज रहे, वो इवन आउट रहे. वी कैन नाउ ब्रिंग दिस सीरीज ऑफ अजम्पशन टुगेदर इनटू एन एक्सप्लेनेशन ऑफ द क्रॉस सेक्शनल रिजल्ट दैट एमपीसी इज लेस देन ईपीसी इवन व्हेन द रेशियो ऑफ परमानेंट कंजम्पशन टू परमानेंट इनकम इज कॉन्स्टेंट के बार. सो ये अब हमको आपको दोबारा उसी को दिखा रहा हूँ जो मैंने पीछे बोला है और फिर डायग्राम सिखाता हूँ इसका. Consider a randomly selected sample of the population classified by income and a group I with average income y bar I above the average. तो obviously उनका transitory element positive और उनकी actual income permanent से ज़्यादा. All income groups will have average permanent consumption given by this, पहले से बोल कर आ रहे हैं. But since C bar TI is not related to either C bar PI or Y bar TI, all groups including the above average income group will have a zero transitory consumption. माने उनकी जो कंजम्पशन होगी वो एक्चुअल परमानेंट पे ही डिपेंड करेगी, ट्रांजिटरी पे डिपेंड नहीं करेगी. सो लिंकिंग दीज टू अजम्पशन हमारे पास आ गया सी बार आई इज इक्वल टू सी बार पी आई इज इक्वल टू दिस. यानी योर कंजम्पशन शेल बी योर परमानेंट कंजम्पशन एंड योर परमानेंट कंजम्पशन शेल बी बेस्ड नॉट ऑन योर होल इनकम बट ऑन योर परमानेंट इनकम. आइए इसको बेहतर तरीके से आप सीख पाएंगे. आप ये डायग्राम से आपको वो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी जो अभी तक मैंने बोली. आइए पढ़ते हैं. के बार शोज रिलेशनशिप बिटवीन परमानेंट कंजम्पशन एंड इनकम. कूल. इनकम वाई बार इज द एवरेज इनकम वेयर वाई बार इज इक्वल टू वाई बार पी. तो हम ये मान के चल रहे हैं कि एक पॉपुलेशन है आपके पास, उनकी एवरेज इनकम है 10,000. तो कुछ लोग हैं जो 10,000 ही कमाते हैं, के की वैल्यू 0.8 है, तो 8,000 उनकी हो गई कंजम्पशन एवरेज वालों की.
अब हम चलेंगे एक बारी एवरेज से ज़्यादा कमाने वालों के ऊपर और एक बारी चलेंगे एवरेज से कम कमाने वालों के पास। आइए शुरू करते हैं। सो फर्स्ट कंसीडर सैम्पल ग्रुप आई विद एवरेज इनकम अबव पॉपुलेशन एवरेज सो दैट वाई बार आई इज ग्रेटर देन वाई बार। हेयर द ट्रांजिटरी वेरिएबल इज पॉजिटिव। दस फॉर एन अबव एवरेज इनकम ग्रुप आई बी वी ऑब्जर्व सी बार वाई एंड वाई बार आई एंड सी बार आई एंड वाई बार आई एट पॉइंट ए विच लाइज बिलो दी परमानेंट कंजम्पशन लाइन के बार। आइए समझाता हूँ। वेल मेरे बेटे, अगर मैं आपसे कहूँ कि इसको ना ऐसे समझो कि सपोज ये जो इनकम है ना ये 15,000 है, लेकिन ऑब्वियसली एवरेज 10 है, लेकिन ये हाई इनकम ग्रुप है 15,000 है, लेकिन ये लोग ये मान के चल रहे हैं जो हाई इनकम ग्रुप वाले हैं कि इसमें से 12,000 परमानेंट है, 3,000 जो है वो ट्रांजिटरी है। तो बेटे उनका जो कंजम्पशन डिपेंड करेगा वो 12,000 पर आएगा, यानी 9,600 नॉट 15,000 पर। सिमिलरली लोअर इनकम ग्रुप में आ गया जे, तो इनकी वैसे इनकम ये 10 होती है, ठीक है, परमानेंट की बात कर रही है तो उनके बराबर ही है, वैसे इनकी 9 होती है, लेकिन बैड ईयर रहा तो सपोज 6,000 हो रही है, तो इनकी इनकम आज 6,000 है, लेकिन उस 6,000 के बेसिस पे कंजम्पशन नहीं दिखाएंगे, वो अपनी कंजम्पशन बोलेंगे परमानेंट इनकम विच इज 9,000। 9 क्यों है? क्योंकि वो लो इनकम ग्रुप से आते हैं, दैट्स व्हाई। तो मुद्दे की बात यह है कि आपकी जो भी कंजम्पशन है वो टोटल इनकम पर नहीं रहेगी। टोटल इनकम कंप्राइजेज ऑफ बोथ ट्रांजिटरी एज वेल एज परमानेंट इनकम। आपकी कंजम्पशन परमानेंट इनकम पर बेस्ड रहेगी। आइए आगे बढ़ते। नेक्स्ट ऑब्जर्व लोअर देन एवरेज इनकम ग्रुप जे द लोकेशन ऑफ सी बार जे एंड वाई बार जे गिव्स अस पॉइंट बी लाइंग अबव के बार लाइन कनेक्टिंग ए एंड बी वी ऑब्टेन अ क्रॉस सेक्शनल कंजम्पशन फंक्शन दैट कनेक्ट्स ऑब्जर्व्ड एवरेज इनकम कंजम्पशन पॉइंट। दिस फंक्शन एज अ स्मॉलर स्लोप देन पेमेंट फंक्शन परमानेंट फंक्शन दस शोइंग एमपीसी इज लेस देन एपीसी। मैं बता देता हूँ ये इसका स्लोप कम है, उसका स्लोप ज़्यादा है। एक पॉइंट और बताऊँ, आपको नहीं लगता यहाँ से और यहाँ से लॉन्ग रन में आपकी कंजम्पशन आ रही है, और अगर इस पर हो आप तो एपीसी तो कांस्टेंट होगा ना बेटे। आइए पढ़ते हैं। ओवर टाइम एज द इकोनॉमी एंड द नेशनल एवरेज परमानेंट इनकम ग्रो अलॉन्ग ट्रेंड द क्रॉस सेक्शनल कंजम्पशन शिफ्ट्स अप एंड व्हाट वी ऑब्जर्व इन अ लॉन्ग टर्म आर मूवमेंट्स ऑफ नेशनल एवरेज कंजम्पशन एंड इनकम अलॉन्ग द के बार लाइन गिविंग अ कांस्टेंट सी बाय वाई रेशियो। तो अगेन सॉल्यूशन मिल गया उसका पजल का। दिस साइक्लिकल मूवमेंट इज शोन इन द फॉलोइंग फिगर वेयर इंस्टेड ऑफ क्रॉस सेक्शनल डेटा वी शो नेशनल इनकम एट वेरियस पॉइंट्स इन टाइम। Now transitory components and cyclical swings while permanent income and consumption move along k bar। उसी चीज़ को अब थोड़ा सा अलग तरीके से मैं आपको यहाँ पर represent करके देता हूँ। देखिए, in an average year transitory is zero and you are lying here, cool। In the year with the above trend income y bar 1 you are here, transitory income is positive, मगर आपकी permanent income 12,000 is less than 15,000, C बार Y इज बिलो K बार लाइन, ऑब्वियसली ये मतलब ये वाले जो हैं ये इसके नीचे हैं। इन अ ईयर विद बिलो ट्रेंड Y बार 2, अगेन आपकी जो एक्चुअल इनकम है वो आपकी परमानेंट इनकम से बड़ी दिख रही है, इन दैट सेंस कम दिख रही है। सो ये हमने यहाँ पे बना दिया, तो कहता है ये अबव द K बार लाइन हो गया ऑब्वियसली। सो दस द डिफरेंस बिटवीन दिस एंड प्रीवियस फिगर इज द वेरिएशन इन इनकम एंड कंजम्पशन इज इन अ क्रॉस सेक्शन एट एनी वन पॉइंट इन द लास्ट फिगर वाइल हेयर द वेरिएशन इज एन एवरेज सी एंड वाई ओवर द बिजनेस साइकिल। बस फर्क है कि यहाँ पे बिजनेस साइकिल के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहे हैं, वहाँ पर एक पॉपुलेशन ग्रुप के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहे हैं। दस फ्राइडमैन मॉडल ऑल्सो एक्सप्लेन द क्रॉस सेक्शनल बजट स्टडीज एंड शॉर्ट रन साइक्लिकल ऑब्जर्वेशन दैट इंडिकेट एमपीसी इज लेस देन एपीसी एज वेल एज द लॉन्ग रन ऑब्जर्वेशन दैट द सी बाय वाई रेशियो इज फेयरली कॉन्स्टेंट दैट इज एपीसी इज इक्वल टू एमपीसी। अब आते हैं बच्चे हॉल अप्रोच, और इसको रैंडम हॉल अप्रोच भी कहते हैं। इसमें रेशनल एक्सपेक्टेशन का इस्तेमाल किया जाता है। The consumption models of Endo Modigliani and Friedman concentrate on the structural relationship between expected lifetime income and current consumption. Robert Hall has reformulated this consumption theory by adding the assumption of rational expectation to the first order condition. It is assumed that the value of the fundamental determinants of consumption are already known to consumers. In this case, the consumption decision at point T-1, CT-1 takes into account known information and the consumer expectation about the future income stream that was received between period T-1 and period T. Yani, is case mein aapka purana experience, aapki expectation regarding future income, wo decide karegi ki how are you gonna decide about your actual consumption. Using equation 13, to ab kuch bache kehte hain equation 13 sir bhool gaye hain aap.
देखिए पिछले वीडियो में भी दिखाया था, लेकिन अगर आप चाहेंगे तो मैं दोबारा भी दिखा देता हूँ आपको। एक बार ही रिकॉल करने में उससे काफ़ी आसानी हो जाएगी। सो इट मेक सेंस फॉर ऑल ऑफ अस टू गो फॉर इट। देखिए जी, ये थी आपकी, मैं आपको दिखा देता हूँ इक्वेशन नंबर 3, जस्ट अ सेकेंड, दिस वॉज योर इक्वेशन नंबर 13। ठीक है, इसी को हमने यहाँ पे यूज़ किया। सो 13 ए बना दिया। इन दिस स्पेसिफिक एग्जांपल हमने ज्यूम किया था लॉग वाला, इफ यू रिमेंबर। तो फर्स्ट ऑर्डर कंडीशन लगाई लॉग की प्रॉपर्टीज यूज करके, और फिर हमारे पास आ गया दिस इक्वेशन 13 ए, विच कैन बी इंटरप्रेटेड बोथ इन टर्म्स ऑफ द परमानेंट इनकम हाइपोथेसिस एंड यूजिंग रैशनल एक्सपेक्टेशन। हाउ इट इज गोना बी यू नो लुक्ड अपॉन एज, आइए देखते हैं। So guys, this says that the expected value for consumption is permanent consumption. Transitory consumption is just the random variable around it. And with this interpretation, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, इसी में transitory component हमने add किया to get the total consumption. So if the present value of actual consumption CTA indeed incorporates the consumer's best estimates of permanent income in an unbiased way, तो फिर उसकी expectation को हम rational ही बोलेंगे, और उसके अंदर फिर ये पक्की बात होगी कि जो transitory element है वो एक रैंडम एलिमेंट ही है, इसलिए इसको रैंडम एक्सपेक्टेशन अप्रोच भी कहा जाता है। फॉर एक्चुअल डिटेलिंग यू कैन एक्चुअली फॉलो माई नोट्स एज वेल।